दोस्तों, हमारे YouTube चैनल पर आप सब लोग का स्वागत है। हम बनाने जा रहे हूँ पावदानी। पावदानी हमको बनाना है। सारी पावदानी हमारी तैयार हो गई है। इसमें बस एक चिड़िया बनाना है। एक पट्टिया में सारी डिजाइन आपको दिखा देंगे। दो फंदा डिजाइन का डाला है, 5 फंदा पट्टियों का है। 3 फंदा यहाँ डिजाइन का फिर पड़ेगा। साइड का फंदा है, इसको सिलाई पे उतारना है। उसके बाद अंदर से इसको लेना है। तभी साइड में चोटी बनती है, नहीं तो नहीं सही बनती। तो जो कलर जहाँ है वही कलर बन गई है। 3 फंदा हमको छोड़ना है। छोड़ते छोड़ते डिजाइन तक आएगी। अब ये डिजाइन दूसरी बन रही है तो यहाँ से वापस जाएगी नीचे का फंदा जो छोड़ा है ना, वो फंदा लेना पड़ेगा। यहाँ एक फंदा घटाना है। एक फंदा घटाना है, यहाँ 1 घटाना है। 3 फंदा यहाँ बनाना है डिजाइन में। 3 फंदा पट्टियों लेना है। जहाँ पर 3 फंदा है, यहाँ 1 फंदा बनाना है। 2 फंदा छोड़ना है। साइड में जो फंदा देता है जहाँ का, वहाँ कोई सही है। इसमें कुछ करना है, कुछ नहीं करना है। इसमें 7 फंदा बनाना है डिजाइन। हमारा बन गया है। एक फंदा हटाना है, इधर 1 फंदा बढ़ाना है। साइड फंदा तो सिलाई को उतार लेना है। हमने छोड़ा है। 3 फंदा नीचे को लेना है। सिलाई लगाएंगे, सिलाई 3 फंदा।
फंदा पीछे तरफ लेना है। हो गया है। सात फंदा हमारा आगे का बन गया है। एक फंदा इधर से हट गया, इधर एक फंदा बढ़ गया। साइड में एक फंदा छूट गया। यहाँ पर एक फंदा इधर छूट गया, इधर ले लिया। छह फंदा फिरोजी लगाया, एक पिंक लगाया, दो फिरोजी लगाया, तो फिर पिंक लगाएंगे। ऊपर पिंक कलर लगाना है। पाँच फंदा पिंक कलर लगाना है, दो फंदा फिरोजी लगाना है। लग गया, एक फंदा लग गया, तीन फंदा तरफ में जो फंदा जहाँ जैसा कलर है वैसे ही लगेगा।
फंदा नीचे को लेना है। इसमें ज़्यादा गैप है तो इसको एक फंदा उठा के गैप का पूरा करना है। से घट गया है ऊपर दो फिरोजी ले लिया, एक पिंक ले लिया, दो फिरोजी ले लिया, एक पिंक ले लिया, 4 फिरोजी। फिरोजी का है दो फंदा छोड़ दिया नीचे। दो फंदा फिरोजी छोड़ के एक फंदा फिरोजी बना लिया, 3 फंदा पिंक बना लिया। और ये जो 4 फंदा है, ये 4 फंदा वही 4 रहेगा, ये ना घटाना है ना बढ़ाना है। सलाई लगेगी, हमारा एक फंदा कट गया पीछे से। आगे उतने रहे, 7 फंदा था, 6 फंदा।
आँख बनाना है एक फंदा का, 3 फंदा इसमें फिर बनाना है, 2 फंदा इन तरफ से ले लिया, 3 इधर 3 इधर, बीच में आँख बनी। फंदा कट गया, इधर से ऊपर कटेगा, 5 फंदा खींचेंगे। साइड में ये फंदा घटाना है फिरोजी में, इसमें 3 फंदा बनाना है। डिजाइन तैयार रह गई है, इसको हटाना है। सिलाई करना है, सारा तैयार हो गया है, इसको सिलाई करना है। सिलाई करेंगे,
से बनाया। अगर हमारा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट जरूर करना।